हेलो दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक और नई वीडियो ले आया हूँ। ये है सैमसंग का A8। ये चालू नहीं हो रहा है दोस्तों, हमें इसको खोलना है। इसको खोलने सबसे मेन खोलने के लिए पहले हम इसको हिट कर लेते हैं। हिट करना ज़रूरी है। हल्का हल्का हिट करना ज़रूरी है, जब ये निकल पाएगा। हिट करने के बाद हम इसमें लाइट चारों तरफ से हमें इसे गर्म करना है ना। हल्का हल्का गर्म करना, ज़्यादा नहीं गर्म करना। देखते रहिए, हल्का हल्का गर्म करते, ज़्यादा गर्म नहीं कर सकते, नहीं तो चटक जाएगा, है ना दोस्तों। हल्का हल्का गर्म करने के बाद हमें इसको इस तरह से फंसा लेना है ना। इसको धीरे धीरे आगे ले जाना। हल्का हल्का गर्म कर करके हल्का हल्का गर्म करना दोस्तों, ज़्यादा गर्म नहीं करना। धीरे धीरे सावधानी पूर्वक हमें निकालना है ना। इस तरह हल्का सा इधर भी हिट करना है दोस्तों। इस साइड भी हल्का हल्का हिट करना, ज़्यादा नहीं करना, है ना। देखते रहिए हम कैसे निकालते हैं, कितनी आसान तरीके से हम इसे निकाल लेंगे। देखते रहिए दोस्तों, ये इस प्रकार से हम इसे हल्का हल्का हिट करते जाएंगे और निकालते जाएंगे। हल्का हल्का हिट करते हैं, ज़्यादा नहीं करना है दोस्तों। हल्का हल्का हिट करना, ज़्यादा नहीं करना, ज़्यादा नहीं करना है दोस्तों, दिया आदर है। सिर्फ हल्का हल्का हिट करना है, ज़्यादा नहीं करना है। हल्का हल्का हिट करना है। हल्का हल्का हिट करना, ज़्यादा नहीं करना। ये देखो दोस्तों, हल्का हल्का हिट करना, ज़्यादा नहीं करना। देखो इसके नीचे जो कनेक्टर दिख रहा है, पहले हम इसको निकाल लेते हैं। ये निकल गया आसानी से। अब इसको हल्का सा उठा, देखो दोस्तों कितनी आसानी से निकल चुका है, कोई भी निकाल सकता है। ठीक, इसको संभाल कर साइड में रख दीजिए। अब हम इसके सारे स्क्रू खोल लेते हैं। श्रीवास्तव जी, इसको खोल लेते हैं हम पहले। सारे स्क्रू खोल लेते फटाफट।
सारे स्क्रू फटाफट खोल लेते हैं, है ना। खुलने के बाद ही पता चल जाएगा कि हम मोबाइल में क्या प्रॉब्लम है। धीरे धीरे स्क्रू बहुत सारे दे के रखे, पुराना मोबाइल है ना A8, इस चक्कर में इनमें स्क्रू बहुत ज़्यादा है। कोई बात नहीं, खोलना तो पड़ेगा ना, मोबाइल चालू करने के लिए हमें खोलना बहुत ज़रूरी है। खोल लेते हैं धीरे धीरे। धीरे धीरे खोल लेते सारा। तो दोस्तों स्क्रू बहुत सारे रहते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, खोलना तो पड़ेगा, जब भी हम मोबाइल रिपेयर करना सीख पाएंगे। क्या होगा मोबाइल में जब भी हमें पता चलेगा ना, ऐसे तो पता चलेगा नहीं दोस्तों। एक और बाकी रह ही गया, कोई बात नहीं, खोल लेते हैं इसे भी। अब इसके बाद हमें क्या करना, इसके बाद हम इसमें जो ये खोलने के लिए पहले हमें सिम ट्रे तो निकाल लेते हैं, नहीं तो बोर्ड तो निकलेगा ही नहीं दोस्तों। ये चीज़ आपको ध्यान देना, कभी कभी हम भूल जाते हैं, बोर्ड निकालने की कोशिश करते हैं लेकिन निकलते नहीं। इसकी वजह से साइड से सपोर्ट मिल जाएगा तो बोर्ड कहाँ से निकलेगा। हम बोर्ड हम देख लेते कैसे निकलेगा। इस साइड से नहीं, हम इस साइड से उठाते हैं, है ना। इस साइड से बोर्ड निकालना है हमें, इस साइड से बोर्ड निकाल। कोई बात नहीं, यहाँ से जहाँ जगह मिलती है वहीं से हम निकालना तो पड़ेगा दोस्तों। कोई बात नहीं, मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, नहीं जब तक निकलेगा भी नहीं। बहुत टाइट है, कोई बात नहीं, फिर भी बहुत टाइट लग रहा है दोस्तों। कोई बात नहीं, धीरे धीरे निकाल ही लेते हैं।
कितना मुश्किल हो गया ऐसे निकालना। आखिरकार हम कामयाब हो ही जाएंगे दोस्तों। टाइट निकल रहा है। ये निकल गए बड़ी मुश्किल के बाद दोस्तों। ये देख लो, वो हमें लग रहा है यहाँ पानी लग रहा मेरे ख्याल से। कोई बात नहीं, पहले हम इसको साफ कर लेते हैं पानी को थिनर से। हल्का सा पानी लग रहा है हमें। इसके फोल्डर में भी पानी होगा मेरे ख्याल से। ये देख लो दोस्तों, पानी है, पानी ही लग रहा है। ये देखो पत्ते में पानी, इससे भी हम साफ कर लेते हैं। ये पानी है दोस्तों। अब हम इसको लगाते हैं इसमें, फिर चेक करते हैं। लगा दिया। अब हम इसको चेक कर लेते हैं। मैं रख दिया है, अब देखते हैं क्या बताता है। कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है। कोई बात नहीं, थोड़ी देर लगा के रख देते हैं, फिर ही पता चलेगा क्या प्रॉब्लम है। पानी तो लग रहा था दोस्तों, अब देखते हैं। अभी तो कुछ बता ही नहीं रहा, कोई रिस्पॉन्स भी नहीं दे रहा है। पहले तो दे भी रहा था, लेकिन अब कोई रिस्पॉन्स नहीं दे। अब क्या करते हैं दोस्तों, अब देखते हैं, हम चेक कर लेते हैं यहाँ करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है ना। करंट ही नहीं आ रहा दोस्तों यहाँ पर तो। कोई बात नहीं, इसको अभी भी कोई रिस्पॉन्स नहीं है। चलो देखते हैं। चालू तो नहीं हो रहा है। हम इसको क्या है ना, इसका बोर्ड निकाल लेते हैं। देख लेते, बोर्ड निकाल लेते हैं इसका, फिर देखते हैं क्या होता है। निकाल लेते हैं, फिर इसका यहाँ से फोल्डर निकाल लेते हैं। ये फोल्डर निकाल लिया, साइड में रख दिया। अब हम इसका
ये कनेक्टर निकाल लिया है, ये बैटरी का पॉइंट निकाल लिया है, और ये भी निकाल लिया है। ये कनेक्टर, सारी चीज़ें ध्यान से निकालो। अभी यहाँ से बोर्ड निकाल लेते हैं हम, है ना। कहाँ फंस रहा है, कोई बात नहीं, निकल जाएगा। ये निकल गया बोर्ड। अब इसको साइड में रख दो। ये है मेन। क्या करेंगे, इसको निकालने के लिए आगे से ये पत्ता निकालना है। ध्यान से निकालिए, नहीं तो कट जाएगा। ये निकाल लेते, सावधानी से निकालना जरूरी है, इसको कट जाएगा नहीं तो दोस्तों। इसी प्रकार हम इसका ये दूसरा भी निकाल लेते हैं। इसको भी सावधानी से पूर्वक निकालना है। इसको भी सावधानी पूर्वक निकालना है ताकि कटे ना। ये भी निकल गया। ये भी निकल गया। अब इसको भी निकाल लेते हैं धीरे से। इसको भी, ये भी निकाल लिया। अब हम इसका ये सॉकेट निकाल लेते हैं। ठीक है, ये बदल के देख लेते हैं। ये बदलने के लिए पहले हम इसको हिट करेंगे। हिट करके निकालना होगा। पहले हम इसका ये जो पीछे का कार्बन है, इसे हम साफ कर लेते हैं। ये पीछे का कार्बन दिख रहा है, ये इसे पहले हम साफ कर लेते हैं ताकि सॉकेट आसानी से निकल जाए। ये निकाल लेते हैं। अब इसमें हल्का सा ये लगा देते, सब जगह से लगा देते हैं ताकि और सावधानी से निकाल सके। ये इसको सोल्ड कर लेते हैं। इसको भी सोल्ड कर लेते हैं ताकि कच्चा हो जाए, आसानी से निकल चुके। पेस्ट जितना ज़्यादा लगा सको लगा लो, कोई दिक्कत नहीं उससे। सारे पॉइंट हमारे जो हैं आसानी से हो जाएगा। अब हम इसके ऊपर ये रख लेते हैं।
ठीक है, वजन रख लेते थोड़ा। वजन रखने के बाद हम इसको हिट कर लेते हैं, तो हम इसको निकाल लेते हैं। हाँ, गर्म हो गई है हमारी मशीन, धीरे से हम इसको निकाल लेते हैं। निकल रहा है, धीरे धीरे निकल जाएगा। ये देखो दोस्तों, निकल गया। अब हमें इसमें दूसरा सॉकेट लगा लेना है ना। दूसरा सॉकेट देख लेते हैं। दूसरा सॉकेट लगाने के लिए पहले देख लेते हैं हम दूसरा सॉकेट। ये मिल गया हमें दूसरा सॉकेट, ठीक है। अब हमको इसको पहले क्लीन कर लेना अच्छे तरीके से। ब्लैक प्लेट हटा लो, कोई दिक्कत नहीं इससे। ये ये देखो, पहले इसको क्लीन कर लेते हैं, इसके पॉइंट सारे क्लीन कर लेते हैं ताकि हमें लगाने में और भी आसानी हो। और उसको रहने खाने का वहाँ मिलेगा कि वो अलग उसका ये हो गए, चमचमाने लगे। अब इसको हम क्लीन कर लेते हैं। अब हम इसके भी हम चारों पॉइंट काट लेते हैं ताकि लगाने में आसानी हो जाए। चारों पॉइंट काट लेते हैं। चारों पॉइंट काट लिए। इसमें हम सोल्डिंग कर लेते हैं, सोल्डिंग कर लेते हैं, है ना। सारे पॉइंटों पे हल्के हल्के सोल्डिंग कर लेते हैं। अब इसको हम इसमें बिठाते हैं। बिठाने के लिए बिठाते हैं। तो भैया एक में बेस देता और एक में वो देता, तब जाके दोनों में साउंड आता है। एक में बेस ही चलता है, एक साथ चलती है तभी सही रहती है उसका साउंड। अगर सिंगल सिंगल लगाओगे तो ऐसा ही आता है हमेशा। कोई भी एक पूरा बेस देती है और एक में से आवाज आती है, ऐसा होता है। ये इसमें लंबी नहीं है या नहीं। ये इसको सोल्ड करना। वाली टूट जाती है, जैसे कि अपन गाड़ी पे बैठते हैं तो यूँ मोड़ते हैं ना, तो वाली यूँ कट हो जाती है। ये वाली में होता ही नहीं है, आराम से सारे पॉइंट सोल्ड करना हल्के हल्के। एक ही पॉइंट छूटना नहीं चाहिए दोस्तों।
मिलना भी नहीं चाहिए। तू पहले लड़की का नाम पता कर, तू कॉलर में देख उसको। पैसे दे दिए? पैसा दे दिया तू? नहीं तू गया वो तो पैसे तो दे दो। पैसे वो बोल रहा मैं आ रहा था आपके पास। कितने ये लेते हैं? कहीं बात नहीं है 60 पॉइंट पूरे। उनको जाएगा क्या? इसका तो सिर्फ वही होगा ना, फिर लगा ना फोन पे के लिए वो पीछे गूगल वाला गूगल। सोल्ड हो गए। अब हमको इसको बोर्ड लगा देना है। बोर्ड इसमें पहले हमको इसको लगाना है। ये निकाल ले, चिपक गया है, ये भी चिपक गया। इसको पहले हमें इस तरह लगा लेना है, ठीक है। इस तरह लगाने के बाद हम इसको इस प्रकार बैठा लेते हैं। अब इसको जो लॉक हो गया, ये कनेक्टर लगा लेते हैं। अब इसको साइड कर लेते हैं। अब हम इसको फोल्डर लगा लेते हैं। फोल्डर लगाने के बाद अब हम इसको चार्जिंग सॉकेट लगा लेते हैं। हम देख लेते हैं चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा, चालू हुआ है या नहीं हुआ। लगा है चार्ज। ये देखो 1% बढ़ गया। देखो दोस्तों, हो गया सक्सेसफुल, हमारा काम हो गया दोस्तों।